हेलो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ फ्रेंड्स। आज का वीडियो का टॉपिक है, आप देख सकते हैं आपके सामने और आप थंबनेल देखकर तो आपको पता चल गया होगा। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दो, जिससे हमारा नए नए वीडियो आप तक सही टाइम पर पहुँच सके और हमारा वीडियो को देखकर नए नए इन्फॉर्मेशन और जानकारी ले सके। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चलिए गाइस करते हैं इसका टेस्टिंग और पहले बता देता हूँ इसका वायरिंग। चलिए करते हैं। देखो फ्रेंड्स, ये हमारा पावर सप्लाई येलो है, वो 30 है हमारा येलो। ये भी येलो हमारा 30 है और रेड है वो हमारा 0 है। यहाँ पे हमारा लगाना है, बीच में 0 लगाना है। आई साइड येलो हमारा 30 लगाना है, 30 उसके बाद बढ़ते फ्रेंड्स आगे। देखो हमारे मेन ट्रांसफार्मर है 30 आप इसका पूरा रिव्यू का वीडियो नहीं देखा है, अनबॉक्सिंग का वीडियो नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर वीडियो बना हुआ है, आप जाओ और देख लो। और वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, वहाँ भी चैनल को लेना सब्सक्राइब, आपका भाई को सपोर्ट करना, जिससे मैं आगे ऐसी नई वीडियो लेके आ सकूं। अब इधर फ्रेंड्स ये हमारा देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है ऑडियो इनका है, जो हमारा प्रीएम्प से ऑडियो इस हमारा एम्पलीफायर बोर्ड में जाता है और यहाँ से इसमें 15 वोल्ट आता है, देख सकते हो। ये हमारा बोर्ड और यहाँ से फ्रेंड्स स्पीकर का आउट जा रहा है हमारे बॉक्स के लिए, देख सकते हो फ्रेंड्स। ये वाला है हमारा प्लस, ये है माइनस, और दोनों फ्रेंड्स यहाँ का जो आपको दिखाते हैं, खोल कर दिखाता हूँ यार पहले। ये है हमारा दोनों, हमारा माइनस का है, ये प्लस का है, ये प्लस का है, ये पहला चैनल का है, दूसरा चैनल का है। आप इसमें भी लगा सकते हो, मैं इसमें लगा दिए, चल जाता है। अब ये ट्रांसफार्मर यहाँ से जा रहा है हमारा 220 वोल्ट सप्लाई। अब ये है इसमें है 12 0 12। अब इधर से जा रहा है हमारा मोबाइल फ़ोन में से ऑडियो आने के लिए, देख सकते हो कनेक्टर लगा हुआ है। ये हमारा प्रीएम्प बोर्ड, यह हमारा प्रीएम्प बोर्ड है, जिससे हम वॉल्यूम, बेस, ट्रेबल हम इसे कंट्रोल करते हैं। चलिए करते हैं इसका साउंड टेस्टिंग। वायरिंग को आपको बता दिया, शायद आई होप आपको समझ आया होगा। चलिए करते हैं म्यूजिक स्टार्ट। NCS का एम्पलीफायर सॉन्ग है, चलिए करते हैं स्टार्ट। पहले फ्रेंड्स सभी वॉल्यूम को कम कर देता हूँ, उसके बाद आपको एक एक कर कर वॉल्यूम को खोलूँगा। पहले सभी तो कम हो गए फ्रेंड्स, देख सकते हो आप। उसके बाद पहले वॉल्यूम को खोलता हूँ, वॉल्यूम को खोल दिया। बेस भी तो पूरा कम है और ट्रेबल भी पूरा कम है। हो सकता है फ्रेंड्स मेरा आवाज़ आप तक ना पहुँच सके तो एडजस्ट कर लेना। और वॉल्यूम खोलता हूँ, उसके बाद वो पहले वॉल्यूम को खोलूँगा, उसके बाद थोड़ा बेस, उसके बाद थोड़ा ट्रेबल। चलिए फ्रेंड्स
फ्रेंड्स पूरा वॉल्यूम भी नहीं किया था, पूरा बेस को भी नहीं खोला था, पूरा ट्रेबल को भी नहीं खोला था। देखो हमारे स्पीकर कैसा बज रहा है और साउंड दे रहा है। और फुल वॉल्यूम भी नहीं कर सकता फ्रेंड्स, क्योंकि स्पीकर छोटा है और जल भी जाएगा। आपको खोल कर दिखाऊंगा इसका कवर बॉक्स का। चलिए फ्रेंड्स और सॉन्ग बजाते हैं। हाँ फ्रेंड्स, और हेडफोन का इस्तेमाल करना जिसको आपको साउंड का क्वालिटी अच्छे से मिल सके। चलिए फ्रेंड करते हैं वीडियो को बंद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को करना सब्सक्राइब। और इस बोर्ड का रिव्यू का वीडियो नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर डाला हुआ है, जाकर देख लीजिए। कैसा लगा फ्रेंड्स साउंड टेस्टिंग, कमेंट करके बताइए प्लीज़। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।